हेलो गाइस, तो आज मैं क्यूब के दो स्टाइल आपको बताऊंगा जिसको आप घर पे अपने क्यूब पर कर सकते हो। और ये 3x3 क्यूब में भी और 4x4 में भी होता है। तो अब मैं वीडियो शुरू करता हूँ। ये देखिए, हमारा दो साइड हो गया। देखिए अब पूरा भर चुका है। तो अब इसको ठीक करने के लिए वैसे ही करना पड़ेगा। मतलब आपने जो किया उसको ही रिबूट करना पड़ेगा। देखिए हमारा हो जाएगा। और अब तो हमारा पहला स्टाइल मैंने आपको बता दिया। अब दूसरा ये देखिए। अब मैं इसको ठीक कर भी देता हूँ। देखिए अगर आपको आज का वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर दें।